तो आज की इस वीडियो के अंदर हम हमारी BMW के ऊपर इंस्टॉल करने वाले हैं जेट इंजन। जी हाँ, BMW के ऊपर लगेगा जेट इंजन। फिर देखो होता है क्या, चलो चलते हैं। फाइनल ये हुआ है कि हम जो है जेट इंजन को यहाँ पे लगाएंगे। गाइस हम टेस्टिंग कर रहे थे और ये है हमारा पल्स जेट इंजन जो कि कान फाड़ देता है। कान क्या फाड़ देता है? कमीन। चलो लगाओ इसको। भाई डिग्गी के अंदर छेद करके ये फिट कर दिया है और ये रहा एक स्टैंड, और भाई छत में छेद करके ये लगा दिया दूसरा स्टैंड, और अब फाइनली लगने वाला है जेट इंजन। मोटे गाइस फाइनली जेट इंजन लग चुका है। लेट्स गो। भैया BMW का ऐसा हाल कौन करता है? हम करते हैं ना भाई।